ये बहुत ज़बरदस्त है। लुक लाइक ये डबल टाइगर्स की तरफ से है। लुक लाइक केसिंग इसका नाम, जो मॉडल इसका लुक लाइक है। ठीक हो गया। ये आपको मिल जाएगी 12,000 रुपये। 12,000 रुपये की लाइक केस है, इसमें 5 फैन लगे हुए हैं। 5 फैन लगे हुए हैं। 5 फैन लगे हुए हैं। ये 17,500 की है। 17,500 रुपये की है और डिस्काउंट करके अली भाई जी, जो आपके रेफरेंस है हम 17 में कर देंगे। 17 में कर देंगे। अली भाई 16.5 में कर दें हमारे लिए। चलिए ठीक है, आप चलें, ज़बरदस्त हो गया जी। कम से कम आपको मिल जाएगी थंडर की मिलेगी 24 इंच की 144 हर्ट्ज ब्रांड न्यू। ब्रांड न्यू बिल्कुल डबल पैक। मिल जाएगी मेरे से 37,500 में। 37,500 की। वो कौन सी आपके पास पड़ी हुई है इसमें? हो गया। ठीक है, 24 इंच IPS पैनल है। ठीक है। वैसे तो ये 48 में सेल कर रहे हैं, जो आपके रेफरेंस आएगा हम उनको 46 में दे देंगे। 48 में सेल कर रहे हैं, टैग लगा हुआ है। ये 46 की फाइनल हो जाएगी। 46 के आपके रेफरेंस। ज़बरदस्त हो गया, ज़बरदस्त हो गया। अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं आपका अपना RJ भट्ट। आज आपको मैं लेके आया हूं फी सेंटर रेड आई की शॉप का विजिट करेंगे। इनके पास टोटल वैरायटी मौजूद है गेमिंग PC के हवाले से। वीडियो में शॉपकीपर का मोबाइल नंबर और गेमिंग PC की डिटेल ऐड करेंगे। वीडियो पसंद आए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने प्यारों को शेयर करें। मेरे साथ कंटिन्यू रहें, शॉप पे चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अली भाई तभी से ठीक है आपकी? आप कैसे हैं? बस शुक्र है मालिका। अली भाई आज हमें क्या हमारे व्यूज़ को क्या दिखा रहे हैं आप? गेमिंग केसिंग दिखानी थी। गेमिंग केसिंग दिखा रहे हैं जी। अली भाई बहुत ज़बरदस्त वैरायटी अली भाई के पास मौजूद है, आपको दिखा रहे हैं आपके स्क्रीन के ऊपर। अली भाई आपके पास जो लो बजट में हमारे व्यूज़ को बताइएगा कौन सी आपके पास पड़ी हुई है? हमारे पास आती है 3 फैंस के साथ 100 एक्स्ट्रा केसिंग। 3 फैन के साथ। जी। ज़बरदस्त हो गया। ये 12,000 में हम सेल कर रहे हैं। 12,000 रुपये की सेल कर रहे हैं अली भाई और हमें डिस्काउंट चाहिए अली भाई। अगर आपके रेफरेंस से कोई आएगा तो हम 11,000 में दे देंगे। ज़बरदस्त हो गया, ज़बरदस्त हो गया। ये डिस्काउंट है और A+ में है अली भाई। ये पूरा इसका डब्बा शब्बा हर चीज़ ब्रांड न्यू सब कुछ मिलेगा। बहुत ज़बरदस्त वैरायटी बैक साइड पे देख सकते हैं। अली भाई इसका बताएं, ये बहुत प्यारी केसिंग है। ये नया स्टॉक है, बूस्ट की पांडा केस है। इसमें 5 फैन लगे हुए हैं। 5 फैन लगे हुए हैं। 5 फैन लगे हुए हैं। ये 17,500 की है। 17,500 रुपये की है और डिस्काउंट करके अली भाई जी, जो आपके रेफरेंस है हम 17 में कर देंगे। 17 में कर देंगे। अली भाई 16.5 में कर दें हमारे लिए। ठीक है, आप चलें, ज़बरदस्त हो गया जी। आपको दिखा सकते हैं ऊपर 2, एक बैक साइड पे और 2 इधर। ज़बरदस्त हो गया, बहुत प्यारी केसिंग है। अली भाई इसकी एसेसरीज वगैरह सारी हमें मिल जाएंगी आपसे? ब्रांड न्यू बॉक्स पैक है आपको। बॉक्स पैक है, इसकी जो सारी एसेसरीज भी आपसे मिल जाएंगी। हाँ, मिल जाएंगे। ग्राफिक कार्ड, बोर्ड शोर्ड हर चीज़ वो मिल जाएगा। बिल्कुल ठीक है। सारा सिस्टम भी तैयार करके देंगे अगर आपने ज़्यादा चीज़ें परचेज़ करनी है। अली भाई बस टोटल इसकी जो है एसेसरीज मौजूद हैं, आप लोग यहाँ से विज़िट करें। इसी तरह इसके कलर जो है अली भाई इसमें क्या ये एक ही चीज़ है दोनों? नहीं, इसमें और इसकी प्राइस में काफ़ी फ़र्क है और ये फुल ATX केसिंग है। अच्छा, इसकी और इसकी प्राइस में फ़र्क है और अली भाई कंपनी का फ़र्क भी है? जी, कंपनी का भी फ़र्क है। ये बूस्ट की केसिंग है, ये ईस्ट की केसिंग है। अच्छा, ये बूस्ट की है, ये इसकी है। ज़बरदस्त हो गया। और अली भाई हमारे भी उसको बताएं जो आजकल रनिंग जो चल रही है वो कौन सी केसिंग चल रही है? रनिंग केसिंग में एक ये केसिंग है। अच्छा, ठीक है, और दूसरा ये डबल टाइगर्स की तरफ से है, ये क्रैकर केसिंग। ठीक ये है। 4 फैंस के साथ है और ये 15,000 रुपये ऊपर इसके लिखा भी हुआ है। 15,000 रुपये इसकी प्राइस मेंशन की हुई है अली भाई ने, आपको दिखा सकते हैं। अली भाई इसकी फाइनल प्राइस क्या हो जाएगी हमारे जो व्यूअर्स की? आपके रेफरेंस आएगा हम उनको 14 की दे देंगे। ज़बरदस्त हो गया जी, ज़बरदस्त हो गया। 1,000 रुपये का डिस्काउंट हमारे व्यूअर्स को मिल गया है। और अली भाई इसकी जो आगे आर्टिकल लगा हुआ है ये थंडर की केसिंग है, डेजलर इसका नाम है, ब्लैक कलर में। ठीक हो गया। ये 29,000 की केसिंग है। 29,000 की केसिंग है। 6 फैंस लगे हैं 6 फैन लगे हुए इसमें। ज़बरदस्त हो गया अली भाई। इसकी प्राइस फाइनल इसमें जो आपके रेफरेंस है 27,500 का। ज़बरदस्त हो गया, ये ज़बरदस्त हो गया। ये भी अली भाई ने इसमें डिस्काउंट दे दिया। अली भाई ये बहुत ज़बरदस्त है। लुक लाइक ये डबल टाइगर्स की तरफ से है। लुक लाइक केसिंग इसका नाम, जो मॉडल इसका लुक लाइक है। ठीक हो गया। ये आपको मिल जाएगी 12,000 रुपये। 12,000 रुपये की। इसमें कितने फैंस लगे हुए हैं अली भाई? इसमें यही 2 E40 mm के बड़े बड़े फैंस लगे हैं। ठीक हो गया, 2 फैंस लगे हुए हैं। अली भाई इसकी भी सारी एसेसरीज मौजूद है आपके पास यहाँ पे? ठीक हो गया, ज़बरदस्त हो गया। ये फाइनल रेट अली भाई? जी, आपको मिल जाएगी 11,000 की आपके रेफरेंस से। 11,000 रुपये की दे दी अली भाई ने, हमारे कहने के बगैर ही इन्होंने डिस्काउंट दे दिया अली भाई ने। अली भाई बूस्ट की बताइएगा, इसका जो बड़ी सोबर सी लुक है इसकी। ये बूस्ट की केसिंग है, ये 12,500 की है। इसमें 3 फैंस लगे हुए हैं। ठीक है। जो आपके रेफरेंस आएगा मैं 11,500 की कर दूँ। 11,500 रुपये की। ज़बरदस्त हो गया। होलसेल रेट पे अली भाई ने ये भी दे दी।
और अली भाई इसका क्या नाम है और इसकी बताएं हमारे ये viewers क्वालिटी को। की केसिंग है GH30। ठीक हो गया। तो ये आपको मिल जाएगी 28,000 रुपये की। 28,000 रुपये की। ये 7-8 फैंस के साथ है। 7-8 फैन लगे हैं 7-8 इसमें। फैंस के साथ अच्छा, है। जो आपके रेफरेंस आएगा हम उनको 27 के दे देंगे। 27 के फाइनल दे देंगे। इसमें आपके पास आर्टिकल के यही मॉडल एक पड़ा हुआ है। इसमें एक और पड़ा है वो ये ज़बरदस्त हो गया जी। ये बूस्ट का गोडजिला के ये है जी अली भाई। फैंस जो इसकी कॉस्ट है वो आपको मिलेगा फाइनल जो आपके रेफरेंस आएगा उसको हम दे देंगे 24,000 रुपये का। 24,000 रुपये की फाइनल हो जाएगी। फाइनल हो जाएगा। जो बाकी फैंस वगैरह ऐड कराएंगे उसके सेपरेट 700 से फैन स्टार्ट होता है, 1500 पे खत्म होता वो है। जिस तरह की कैपेसिटी है उस तरह वो डलवा लें। उस तरह डलवा सकते हैं। ठीक हो गया, ज़बरदस्त हो गया। और अली भाई ये आप भी देख सकते हैं आपके पास काफ़ी वैरायटी केसिंग्स की पड़ी हुई है। इसके मुख्तलिफ रेट हैं इसके हमारे LCD। सबके ये आप कह सकते हैं कि जो विदाउट फैंस केसिंग आती है वो 9,000 रुपये की आती है। मेरे पास 9,000 से लेके 1 लाख तक का केसिंग। माशाल्लाह माशाल्लाह, ज़बरदस्त हो गया, ज़बरदस्त हो गया। अली भाई केसिंग की बात तो हो गई। इस तरह मैं देख सकता हूँ आपके पास LCDs की भी काफ़ी रेंज यहाँ पड़ी हुई है। अली भाई लॉर्ड की आपके पास और नई दोनों मिल जाएंगी। जी जी दोनों मिल जाएंगे। अच्छा, कम से कम जो प्राइस में हमें नई LCD जो है वो कितने की मिल जाएगी? कम से कम आपको मिल जाएगी थंडर की मिलेगी 24 इंच की 144 हर्ट्ज ब्रांड न्यू बिल्कुल डबल पैक। मिल जाएगी मेरे से 37,500 थर्ड। अली भाई इसके अलावा आपके पास कौन कौन सी LCDs पड़ी हुई हैं? इसके अलावा मेरे पास सुपर टीवीज की ये G24i128 ये 180 हर्ट्ज का मॉनिटर है। ठीक हो गया। ठीक है, 24 इंच IPS पैनल है। ठीक है। वैसे तो ये 48 में सेल कर रहे हैं। जो आपके रेफरेंस आएगा हम उनको 46 में दे देंगे। 48 में सेल कर रहे हैं, टैग लगा हुआ है। ये 46 की फाइनल हो जाएगी। 46 के आपके रेफरेंस। ज़बरदस्त हो गया, ज़बरदस्त हो गया। भाई ये यूज़ में LCDs हैं वो ये भाई हमें गाइड कर देंगे। हाँ वो ये गाइड कर देंगे आपको। तो इनके साथ मैं चला जाऊँ? चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। आया जी, जो यूज़ में है LCDs उनका जो है भाई हमें थोड़ा सा बताएंगे। जिसने नई लेनी है वो अली भाई से रब्ता कर सकता है, और जो यूज़ लेनी है वो भी माशाल्लाह काफ़ी अच्छा डिस्प्ले है। सर हमें बताइएगा कि जो नॉर्मल रेंज में कौन सी आपके पास इस टाइम LCD पड़ी हुई है? हमारे पास नॉर्मल रेंज में जो 22 इंच पड़ी हुई ना, जी, जी। बॉर्डर वाली बॉर्डर वाली। जी, ये आपको मिल जाएगी 12,000 की। 22 इंच डेल HP में जो बॉर्डर वाली है। ज़बरदस्त और जो हो गया। बॉर्डर लेस आती है ना 22 इंच में जो बॉर्डर लेस आती है, जी जी, वो आपको मिलेगी कोई 20 तक की। वो 20 तक की मिलेगी। वो कौन सी पड़ी है आपके पास? जैसे ये पड़ी हुई है एसर की पड़ी हुई है, डेल HP की पड़ी हुई है, बॉर्डर वाली। अच्छा, ये बॉर्डर जी IPS में बॉर्डर है, बॉर्डर लेस है। बॉर्डरलेस है। ये कितने की मिल जाएगी फाइनल? ये 20 तक के मिल जाएगी। 20 तक फाइनल दे दिया। ज़बरदस्त हो गया। और इस डेल की, और ये जो ऊपर जो पड़ी हुई है इसकी इसका क्या प्राइस? इसकी प्राइस क्या? ये सी पोर्ट के साथ है। अच्छा। इसमें सी मतलब सी की ऑप्शन है। अच्छा, ठीक है, सी पोर्ट की ऑप्शन है, HDMI और DP है इसमें। ये कितने की मिल जाएगी? ये सी पोर्ट ऑप्शन के साथ है। ये आपको कोई 22 तक की मिल जाएगी। बॉर्डर लेस है 22 इंच की। 22 तक ये भी मिल जाएगी। काफ़ी रेंज जो है मौजूद है। अली भाई का जो इसमें जो 24 इंच आती है ना हमारे पास, अच्छा। हमारे पास जो 24 इंच डेल HP में आती है वो जो बॉर्डर वाली वो आपको 16 की मिल जाएगी। 16 में। ज़बरदस्त हो गया जी। बॉर्डर वाली जो है वो 16 में आपको मिल जाएगी। वो जो इसमें 24 इंच इसके भी border less कंट्रास्ट वगैरह कलर वगैरह बिल्कुल ज़बरदस्त है। जी ओके, ज़बरदस्त है। ब्राइट कलर में आते हैं और डार्क में भी आते हैं। और जो हमारे पास HP डेल में जो बॉर्डर लेस आती है ना, जी जी, वो हमारे पास 24 तक की मिलती है। वो IPS पैनल में होती है। ठीक है। स्लिम बॉर्डर में होती है, मतलब बॉर्डर लेस होती है। उसमें डिस्काउंट मिल जाएगा हमें। हाँ, उसमें डिस्काउंट। ज़बरदस्त हो गया, ज़बरदस्त हो गया। LCDs की भी काफ़ी रेंज मौजूद है ZA की शॉप पे। एक्सेसरीज भी काफ़ी अवेलेबल हैं। माउस, जो हेडफोन्स हैं, गेमिंग हेडफोन्स, स्पीकर, काफ़ी रेंज मौजूद है। आप लोग विज़िट करें, आपको फुल डिस्काउंट भी मिलेगा। सर आपका बहुत शुक्रिया गाइड करने का। अली भाई हमारे व्यूवर्स आएंगे आपके पास, आपने फुल कोऑपरेट करना है, डिस्काउंट देना है, आपके गाइड करने का और मोहब्बत देने का। और बहुत बहुत शुक्रिया सर। थैंक यू। जी तो गाइस, आपको ये मेरा व्लॉग कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए याद से लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर किया करें। भाई की हौसला अफजाई होती है। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।